तुम मक्लारन से 4 मिनट आगे। वो चाहते हैं तीनों फोर्ड कार्स एक साथ फिनिश लाइन पार करें। 1 2 3 साथ में। तीनों कार्स की साथ में फोटो चाहिए। हाँ फोटो, हाँ अच्छा तो उन्हें चाहिए फोटो। वो बात हो गई। हाँ हो तो गई। तीनों फोर्ड कारें एक साथ लाइन क्रॉस करेंगी। केन माइल्स ने अपनी गाड़ी स्लो की, उनका इंतजार किया। डैड, नहीं। उन्होंने चीटिंग की कहीं। तो अब सुनिए फैसले की वजह। तीनों ड्राइवर्स ने एक ही लाइन पे रेस पूरी तो की, लेकिन शुरुआत उन्होंने एक लाइन से नहीं बल्कि अलग अलग पॉइंट से की थी। और इस आकलन के आधार पर फाइनल रिजल्ट है, रेस के विनर है मैक्लारेन और एमन की फोर्ड नंबर 2। दूसरे स्थान पर माइल्स और